الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور اس پوری کائنات کا اور یہاں کی ہر مخلوق کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کا ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں ایک عظیم مقصد کے لیے بھیجا اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اسی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد بتلایا بندگی کرنے کا سلیقہ سکھلایا اور اسی بندگی پر دنیا اچھی کرنے اور آخرت میں کامیابی عطا کرنے کی ضمانت عطا فرمائی درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بے مثال دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین ہماری اور آپ کی آخرت کی بھی کامیابی کی ضمانت ہے اور آخرت سے پہلے اس دنیا میں بھی ایک بہتر زندگی ایک بہتر معاشرہ بنانے میں ہماری اور آپ کی پوری مدد کرتا ہے اور پوری رہنمائی کرتا ہے حاضرین گرامی قرآن میں جو بنیادی مسائل ہمارے اور آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں ان میں سے ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو ہمارے اور آپ کے ہر معاملے میں اصل میں ہمیں آزماتا ہے
जिंदगी आजमाइश है। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا। मौत और हयात को उसने इसलिए पैदा किया है कि वो तुम्हें आजमा कर देखे कि अमल के एतबार से तुम में से कौन अच्छा होता है, कौन बेहतर अपने आप को साबित कर पाता है, ये अल्लाह ताला देखना चाहता है। हमारी और आपकी ये आजमाइश जिंदगी के हर मामले में होती है। हमारी खुशियां, हमारे गम, हमारी और आपकी कामयाबियां और हमारी और आपकी नाकामियां, हमारी और आपकी इंफिरादी जिंदगी, हमारे और आपके घरेलू मामला, हमारे और आपके समाज के मसाइल, जिंदगी का हर मसला दरअसल हमारा और आपका इम्तिहान है। और हमसे वो इम्तिहान दे रहे हैं, चाहे हम अपने आप को इम्तिहान देने वाला समझे कि ना समझे, इम्तिहान तो बहरहाल चल रहा है। और जिंदगी के हर मसले में हम और आप या तो कामयाब हो रहे हैं या नाकाम हो रहे हैं, हमें पता हो कि ना हो, हमें एहसास हो कि ना हो, लेकिन किताब और सुन्नत की तालीमात मुझको और आपको ये बताती हैं कि हमारी जबान से निकलने वाला हर कलिमा या तो हमें कामयाब कर रहा है या हम और आपको नाकाम कर रहा है। हमारे और आपके आज़ा और जवारे से होने वाले जो काम हैं, ये काम या तो मेरी और आपकी कामयाबी की तरफ हमें ले जा रहे हैं या फिर मुझको और आपको नाकामी की तरफ ले जा रहे हैं। ये दुनिया एक इम्तिहान है, ये जिंदगी एक इम्तिहान है, और जिन मसाइल में हम और आपको आजमाया जाता है उनमें से खास तौर पर इस उम्मत के लिए अल्लाह के नबी ने सबसे बड़ा फितना या सबसे बड़ी आजमाइश करार दी, वो मेरा और आपका माल है। अल्लाह के नबी ने फरमाया लिकुल्ली उम्मतिन फितना, वो फितना तो उम्मतिन माल, हर उम्मत के लिए एक मखसूस फितना होता है। जिंदगी पूरी आजमाइश, जिंदगी के मसाइल आदमी के लिए फितना और आजमाइश है, लेकिन अल्लाह ताला हर कौम को आजमाता किसी खास मसाले के जरिए ज्यादा है, खुसूसी आजमाइश होती है। और इस उम्मत के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने यह फैसला फरमाया है कि अल्लाह ताला इस उम्मत को माल के जरिए ज्यादा आजमाए। इसीलिए आज मैं आप हजरात के सामने, खवातीन के सामने, इसी माल के हवाले से एक बुनियादी और अहम मसले की तरफ गुफ्तगू कर आप गुफ्तगू करना चाहता हूँ और आपकी तवज्जो उस तरफ फेरना चाहता हूँ। हाजिर गिरामी, कुरान और सुन्नत हम और आप पढ़कर देखें तो कुरान में अल्लाह ताला एक बात ये बताता है कि माल हम सबकी जिंदगी की जरूरत है, सबकी जिंदगी की जरूरत है माल। अल्लाह ने फरमाया वला तुतु सुफहा अमवालकुम अल्लती जअला अल्लाह लकुम कियामा, तुम अपना माल अपने उन नादानों के हाथ में ना दो, वो माल जिस माल पर अल्लाह ताला ने तुम्हारी जिंदगी के कायम दायम रहने का दारो मदार रखा है। यहाँ जीने के लिए आदमी को खाना चाहिए, मकान चाहिए, कपड़ा चाहिए, उसकी अपनी बुनियादी जरूरतें, और ये जरूरतें आदमी की मेहनत के साथ आदमी के माल से जुड़ी हुई रहती हैं। माल इंसान की जिंदगी की जरूरत है। पहली बात तो ये जहन से साफ कर लें, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि इस्लाम माल कमाने को नापसंदीदा करार देता है। नहीं, माल कमाने पर कमाकर आदमी उसके फितने में मुब्तला हो जाए या इतना कमा ले कि वो खुद ब खुद फितना बन जाए, इससे तो इस्लाम आगाह करता है। लेकिन अगर आदमी माल खूब कमाए और उसी माल के जरिए अल्लाह ताला की जन्नत कमाना चाहे तो इस्लाम बताता है माल खूब कमाना भी अल्लाह की नजर में बहुत बड़ी इबादत है। ऐसी हकीकत आपको मालूम है, अशर मुबशर जिद्दत सहाबा को अल्लाह के नबी ने एक ही बात दी कर एक ही मजलिस में खुशखबरी सुनाई थी जन्नत की। इनमें से कितने सहाबा जो मालदार थे, हजरत अबू बकर मालदार थे, हजरत उस्मान मालदार थे, हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ मालदार थे, अल्लाह ताला ने माल दिया है, लेकिन इन्होंने क्या किया, कारून की तरह या दुनिया के दीगर सालिमों की तरह अपने माल को अपने लिए फितना बनने नहीं दिया। इसी माल के जरिए इन लोगों ने जन्नत कमाई अल्लाह तबारक व तआला के पास। तो पहली हकीकत आप और ये समझिए कि इस्लाम की नजर में फकीरी, मोहताजी, बेबसी, लोगों के सामने दामन फैलाना, हाथ फैलाना, अपनी जरूरतों के लिए दूसरों के सामने नगाहें नीचे खड़ी करके रखे रहना, या पैसा हो तब भी हमारी निगाहें दूसरों के माल पर, दौलत पर, किसी के खजाने पर जमी रहे, इस्लाम की नजर में ऐसी जिंदगी नापसंदीदा जिंदगी। आदमी को या तो बेनियाज होना चाहिए या कम से कम इतना साहिब हैसियत होना चाहिए कि अल्लाह ताला के बाद वो किसी और के सामने हाथ फैलाने वाला ना बन सके।
बेनियाज रहे आप। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात कही ना, आपने फरमाया ऊंचा हाथ यानी देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर है, निचले हाथ से बेहतर है। आदमी को इतना कमाना चाहिए कि खुद खाकर अपने घर बार के मसाइल हल करने के बाद दो चार लोगों की मदद करने के काबिल हो, ये होना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया। तो बाद में आपके सामने ये रख रहा हूं कि इस्लाम ये बताता है कि ये माल इस दुनिया की एक जरूरत है और हर इंसान की जरूरत है, लेकिन हम और आप ये हकीकत ये भी जानते हैं अल्लाह ने माल सबको नहीं दिया, इल्म अल्लाह ने सबको नहीं दिया, माल अल्लाह ने सबको नहीं दिया, अल्लाह ताला ने औदा और मनसब मकाम सबको नहीं दिया, समझ बूझ अल्लाह ताला ने सबको नहीं अता फरमाई। लोगों को अल्लाह ताला ने ऊंच नीच का शिकार किया है, माल में कोई ऊंचा है कोई नीचा है, औहदे में कोई जिम्मेदार है कोई उसका मातहत है, या फिर इल्म में अल्लाह ने किसी को आलिम बनाया किसी को इल्म की तौफीक अल्लाह ने नहीं दी। दुनिया में अल्लाह ने जो दिया इसमें अल्लाह ने तफावत रखा, कभी ऋषि अल्लाह ताला ने रखा, क्यों रखी अल्लाह ताला ने? कुरान में अल्लाह ने फरमाया वजअलना बअदकुम लिबअदिन फितना, हमने तुम में से बास को बास के लिए फितना बनाया, आजमाइश है अल्लाह ताला। वही बात जो मैंने पहले कही ना, हमारी जिंदगी का हर मामला हमारी और आपकी आजमाइश है। अल्लाह ने वही बात बयान फरमाई कि हम सब एक दूसरे के लिए आजमाइश, अल्लाह हमें एक दूसरे के जरिए आजमाता है। अल्लाह के बंदे एक मालदार है वो कम हैसियत वाले फकीर मिस्कीन के लिए आजमाइश है कि उसके माल को देख कर तुम्हारा रवैया क्या हो रहा है, हसद करते हो उसके हाथ में जो है बुरे ख्याल रखते हो, या ये कि उस माल को देखकर अपने बारे में अल्लाह ताला से शिकायत का जज्बा पैदा करते हो, अल्लाह से शिकायत करते हो कि उसको दिया मुझको क्यों नहीं दिया, और माल में उसी लालच में मैं भी उसी के जैसा बनने की कोशिश करूंगा, हलाल हराम की तमीज करके तुम हराम कमाओगे फितने में उठे। ये गरीब की आजमाइश होती है और वही ये मालदार की भी आजमाइश होती है कि पैसा तुम्हें अल्लाह ने दिया है तो क्या इस माल के तकाजों को अदा करते हो, अपने से माली एतबार से जो कम हैसियत के हैं उनकी तरफ देखने का तुम्हारा रवैया क्या है, तुम्हारी नजर क्या है, किस हैसियत से तुम लोगों को देखते हो कि अपने से कम दर जो है उनको हकीर समझते हो। अल्लाह ताला दोनों को आजमाता है, ये माल मालदार के लिए भी आजमाइश है, ये गरीब के लिए भी आजमाइश है। और असल में यही अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया का लिकुल्ली उम्मतिन फितना व फितनतु उम्मतिल माल, अल्लाह ने यह बात साफ कर दी कि आजमाइश होगी हर आदमी की होगी। मेरे पास माल है मेरी आजमाइश है, मेरे पास माल नहीं है मेरी आजमाइश है, आज मेरे पास माल है आज माल के जरिए आजमा रहा है, कल मेरे पास माल नहीं अल्लाह माल के बगैर आजमा रहा है, दुनिया आजमाइश से खाली नहीं। यही अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत है। इस आजमाइश में कामयाब होने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इस्लामी शरीयत दो बातें सिखाती है, याद रखना अल्लाह के बंदे आप गरीब हैं मिस्कीन हैं, कनाअत पैदा कीजिए, जो अल्लाह ने दिया है उस पर राजी रहिए, आप कोशिश कीजिए मेहनत कीजिए हलाल रोजी कमाइए असबाब इख्तियार कीजिए सब कुछ सही, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला आपके मुकद्दर में बेनियाजी मालदारी नहीं लिखा है, खुश रहिए अल्लाह से शिकायत मत कीजिए। आपकी भी फजीलतें अल्लाह ने बयान की, कम माल वालों की भी अल्लाह ने फजीलत बयान की, फकीरों मिस्कीन की भी अल्लाह ने फजीलत बयान की। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत के फुकरा मेरी उम्मत के मालदारों से आधा दिन पहले, जो कि 50,000 साल का जो दिन, आधा दिन पहले वो जंगल में दाखिल हो गए, यानी 1,000 साल का दिन, उसमें से यूं समझिए कि 500 साल पहले वो जन्नत में जाएंगे। ये अल्लाह के नबी ने गरीबों फकीरों की फजीलत बयान की, आपको भी अल्लाह ने फजीलत अता की, कनात रखिए राजी रहिए और उसके साथ साथ कोशिश ये कीजिए कि इस माल के जितने फितने आपके दिलो दिमाग पे दस्तक देते उससे अपने आप को बचा के रखिए। आपकी नजर कभी किसी के पैसे पे नहीं होना चाहिए। इस्लाम ने आपको सिखाया अगर आप साहिब हैसियत नहीं बन पा रहे, कोशिश कर रहे मेहनत कर रहे कामयाब नहीं हो रहे, शिकवा शिकायत मत करो, हमेशा तुम्हें अपने से नीचे वाले आदमी को देखना चाहिए, अपने से कमतर आदमी को देखना चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم فانه اجدر الا تصدروا نعمه الله عليهم, तुमसे जो नीचा है उसको देखा करो, अपने से ऊपर वाले को ना देखो, इसलिए कि ये अगर करोगे तो ये बात तुम्हारे लिए बड़े मुनासिब होगी बड़ी लायक होगी कि तुम अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री ना कदरी नहीं करोगे। इस्लाम ने आपको जिंदगी जीने का सलीका सिखाया आप सीखे, और वही मालदार को क्या करना चाहिए
इस्लामी शरीयत ने कहा अपने माल में क्या क्या अल्लाह ताला ने हक रखा है उसको पहचानो सबसे पहले। माल लेकर आदमी जितना बेनियाज होता है ना उसे बेनियाज नहीं होना चाहिए, उसे सबसे ज्यादा अपने आप को जिम्मेदार समझना चाहिए। ये माल अल्लाह ने मेरे हाथ में दिया है, कल इसके बारे में पूछे وفي اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم। ये जो मोमिन होते अगर वो साहिब हैसियत होते माल वाले होते इनके माल में अल्लाह तबारक व तआला ने एक मुतय्यन हक रखा है, लिसाइल उसका भी हक जो सवाली बनकर आपके सामने आता है, वो महरूम दूसरा वो भी जो जरूरतमंद है लेकिन कभी अपनी जरूरत लेके आपके दरवाजे तक नहीं आता। याद रखो अल्लाह के बंदो, अल्लाह ने आपको साहिब हैसियत बनाया, किसी भी हैसियत से बनाया हो दोनों के साथ उसने सलूक करना। एक वो जो आपके दरवाजे तक आता है उसका कितना बोझ होता है, दर पर आकर साहिल ने और सखी ये सोच रहा है साहिल पर एहसान किया। आप पैसा देकर बजाही ये समझते होंगे कि आप एहसान कर रहे हैं, आपका ये एहसान है लेकिन आपको कभी ये भी सोचना चाहिए कि वो साहिल आपके दरवाजे पे आके माल लेने जा रहा है, आपके लिए आपकी जखीरत का खजाना लेके जा रहा है, वो आपका बैंक बैलेंस बढ़ा रहा है, वो आपके अपने माल के फितने से आपको बचा रहा है, आपके अपने माल में से आपका जो हकीकी माल है उस हकीकी माल में इजाफा कर रहा है। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, यकूल इब्नु आदम माली माली, आदम का बेटा कहता है मेरा माल मेरा माल। वो अल्लाह का इब्न आदम, ऐ आदम के बेटे बता तो सही तेरे माल में से तेरा अपना क्या है सिवाय उसके जो तूने खाया और खत्म कर दिया, पहना और बोसीदा करके खत्म कर दिया या फिर जखीरा कर लिया अल्लाह ताला की राह में देकर, यही तेरा अपना है, बाकी तेरा अपना कुछ नहीं है आदम के बेटे, तेरा कुछ नहीं है आदम के बेटे, यही तीन है जो खा के खत्म कर दिया, पहन के खत्म कर लिया, वही बाकी दुकान मकान जायदाद कारोबार ये सब कुछ तेरी जिंदगी तक तेरा था, तेरे बाद किसी और का हो गया। कमाल है कि इसमें से तूने अपना क्या बनाया, तेरा अपना वही है जो एक साहिल एक जरूरतमंद आकर तुझसे ले जाता है और वो हकीकत में लेकर अपने लिए जाता है, लेकिन हकीकत में तुम देखो तो तुम्हारा अपने माल में वो इजाफा कर रहा है। पहली बात कहा वो भी अमवालिन हक्कुन मालूम लिस्साइली वल महरूम, मांगने वाले को भी ये देने वाले होते हैं और उसके साथ साथ महरूम समाज में बहुत सारे होते हैं, और याद रखना तकरीबन हर समाज में होते हैं, और अगर आप जरा खुली आंखें रखो ना तकरीबन हर बस्ती में होते हैं, हर खानदान में होते हैं। अल्लाह के कौन लोग जिनकी जरूरतें पूरी नहीं होती लेकिन उनकी इज्जत उनकी शराफत उनका अपना एहसास उनको ये गवारा नहीं करता कि वो किसी के सामने अपनी जरूरत ढूंढना पड़ेगा। आज मैं बताऊं तो बुरा ना माने, मुझ समेत आप सब में से बहुत सारे भाइयों का शायद ये हाल है कि हम मांगने वाले को दे भी देते हैं लेकिन नहीं मांगने वाले जरूरतमंद को तलाश करने की सुन्नत हमारी जिंदगी में है ही नहीं। अल्लाह की कितने ऐसे जरूरतमंद होंगे जो जरूरतमंद है हमारे आगे हमारे पीछे, आपको मालूम है सहाबा की जिंदगी से एक सबक आपको बताता हूँ। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं भूखा हो गया, भूख लगी खाने के लिए कुछ नहीं, मैं निकल पड़ा मदीने की गली में, क्या सोचकर, ये सोचकर कि जो है लोग मेरी जरूरत को पहचान कर मुझे खाना खिला देंगे। कहते मैं बाहर निकला, हजरत उमर से मुलाकात हुई, कहते मैंने हजरत उमर को सलाम किया और उनसे एक मसला मैंने पूछा, कुरान की एक आयत की तफसीर पूछी। कहते हैं मसला मुझे मालूम था। पूछने का मकसद क्या था, मैं ये चाहता था कि उमर को मेरी भूख का अंदाजा हो जाए, बातचीत से पहचान ले आदमी भूखा है, वो मुझे खिला दे। कहते समझे नहीं, उन्होंने सवाल का जवाब दिया निकल गए। कहते हजरत अबू बकर से मुलाकात हुई, हजरत अबू बकर ने वही किया, वो भी नहीं पहचान सके, मेरे सवाल का जवाब दिया वो भी निकल गए। कहते अल्लाह के नबी से मुलाकात हुई, मैंने अल्लाह के नबी को सलाम किया, अल्लाह के नबी ने चेहरा देख कर कहा वो भाई हो ना चलो मेरे साथ। देखो मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी की सुन्नत को जिंदा करो। हमारे और आपके दाए बाएं चलने फिरने वाले लोगों में बहुत ऐसे जरूरतमंद है, छोटी छोटी मदद आपकी मेरी यकीन माने ऐसे जरूरतमंदों को उनकी अपनी हया भी बाकी रहेगी, जिंदगी में वो मांगेंगे नहीं लेकिन पर्दे में रहते उनकी जरूरतें भी पूरी हो जाएगी। ये मालदारों के अल्लाह ताला आजमाइश करता है कि आप ये करते हैं कि नहीं करते। वफी अमवालिहिम हक्कुन मालूम लिस्साइल वल महरूम। भाइयों मैं जो पैगाम असल में देना चाहता हूँ आज, वो पैगाम इन बुनियादी बातों की याद दहानी के साथ ये बताना चाहता हूँ, जब हम हमारे अपने समाज के जरूरतमंदों की जरूरतों की बात करते हैं तो हमें एक बात का ख्याल रखना चाहिए,
कई बार ऐसा होता है कि मैं इनफरादी तौर पर अकेले में अपने किसी भाई की या किसी मुस्तहिक बहन की मदद कर देता हूँ। आप किसी भाई की किसी बहन की मदद कर देते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो भाई और बहन कहीं ना कहीं हमारे और आपके सामने शर्मिंदा रहते हैं कि जरूरत पर उनको आप तक मुश्तक आना पड़ा। इसके लिए इस्लामी शरीयत ने बड़ा बेहतरीन इंतजाम किया, और वो बेहतरीन इंतजाम क्या बेहतरीन इंतजाम ये है कि इस्लाम ने हमें बैतुल माल का एक तसव्वुर दिया होगा, एक बैतुल माल होना चाहिए। देखिए मैं आपके सामने कुछ बुनियादी बातें बैतुल माल के हवाले से रखता हूँ, इन बातों का फर्क आपको याद रहना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना हिजरत करके आए ना, तो अल्लाह के नबी ने जिन जिन चीजों का ख्याल रखा, जो जो चीजें कायम की, उनमें से एक बैतुल माल भी है। अल्लाह के नबी ने बैतुल माल कायम की। आप ये बात याद रखें, ये सारे काम असल में एक हुकूमत के तहत होते हैं। जब मुस्लिम हुकूमत होती है, मुस्लिम हुकूमत ये सारी चीजें करती है। काजी मुतय्यन करके लोगों के फैसले करना, हुदूद नाफिज करना, शराबी को कोड़े लगाना, गैर शादीशुदा जानी को कोड़े लगाना, शादीशुदा जानी को संसार करवाना, कातिल को कत्ल के बदले में किसास में कत्ल करना, ये सारे हुदूदों को युद्ध नाफिज करने का, ताजिरात नाफिज करने, ये हुकूमत करती है। ऐसे ही बैतुल माल की असल हैसियत ये है कि इस्लामी शरीयत के मुताबिक जहाँ इस्लामी हुकूमत होती है, वहाँ इस्लामी हुकूमत बैतुल माल कायम होती है, और उस बैतुल माल की हैसियत कई एतबार से अलग होती है। एक तो वहाँ आने का जो सिलसिला, उसके इनकम सोर्सेस जो होते हैं वो बहुत सारे होते हैं। वहाँ जिहाद होता है, जिहाद में आने वाला माल भी उसमें आता है, लेकिन उसके साथ साथ लोगों की ज़कात भी बैतुल माल ही हो जाती है। आपको मालूम है इस्लामी शरीयत का कानून ये है कि अगर बाकायदा इस्लामी हुकूमत हो, बैतुल माल कायम हो, तो आदमी की ज़कात बैतुल माल ही हो जानी चाहिए। अपनी तरफ से आपने खर्च नहीं कर सकते, आप अपनी तरफ से अपनी मर्जी से ज़कात नहीं दे सकते। आज आपको ये बात समझनी चाहिए कि ज़कात बैतुल माल ही को दी जा सकती थी, और यहां तक था अगर कोई आदमी बैतुल माल को ज़कात नहीं देता, उसकी ज़कात कबूल भी नहीं होती अल्लाह ताला के पास, और बैतुल माल को या हुक्मरान को इख्तियार था, उसके खिलाफ जंग भी कर सकता है, ताकत के बल पर उससे वसूल कर सकता है। हजरत अबू बकर ने यही तो किया था। हजरत अबू बकर की खिलाफत जब शुरू हुई, कई फितने खड़े हुए, उनमें से एक फितना मानी ज़कात का फितना था। कुछ लोगों ने यह कहा अल्लाह के नबी बाहयात थे, हम अपनी ज़कात अल्लाह के नबी को देते थे, अब अल्लाह के नबी दुनिया छोड़कर चले गए, इंतकाल फरमा गए, अब हमें माल देने की जरूरत नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा था वल्लाहि लौ मनअहुनी अक़ाला, ये दूसरी रिवायत में अनाकन, अगर अल्लाह की कसम अल्लाह के नबी की जिंदगी में छोटा सा बच्चा ऊंट का बैतुल माल को ज़कात में दे देते, अब नहीं देंगे। या दूसरी रिवायत के अल्फाज में कहा ऊंट को बांधने की जो रस्सी होती, वो रस्सी भी अगर देते थे और आज अगर नहीं देंगे, लकातल तो हम, तो मैं उनके खिलाफ जंग लड़ूंगा और उनको जो है वापस मजबूर करूंगा कि वो बैतुल माल को दें। इस्लामी हुकूमत रहती है तो ये बैतुल माल कायम रहता है, इसी में सदका फितर जमा होता है, इसी में ज़कात लोगों की आती है, इसी में माले फ़ै आता है, इसी में जिज़िया आता है, इसी में खराज आता है, इसी में माले गनीमत आता है, और इसी के साथ साथ लोग अपनी तरफ से बहुत सारी चीज़ें मुसलमानों के लिए वक्फ किया करते हैं। जाहिर बात है हम यहाँ रहते हैं, यहाँ ना इस्लामी हुकूमत है ना हमारे पास वो इख्तियार है कि हम वैसा बैतुल माल कायम करें और ये कहें कि नहीं हमने बैतुल माल कायम कर लिया है, जो यहाँ देगा उसी की ज़कात कबूल होगी वरना कबूल नहीं होगी, ये हम नहीं कह सकते। वजह क्या, इस्लामी शरीयत ने मसला हुकूमत से जोड़ा, और जब हुकूमत नहीं तो वो हुक्म नाफिज नहीं हो सकता, बैतुल माल की वो हैसियत नहीं हो सकती। लेकिन भाइयों मैंने ये मसला आपके सामने उठाया किस लिए, आज आप जानते हैं इस्लामी शरीयत कम से कम हमें उस माने में बैतुल माल कायम ना करे तो कम से कम ऐसा बैतुल माल कायम करने की फिक्र करनी चाहिए जिसकी हैसियत आपसी ताउन के लिए कायम एक माली इदारे की हो। हमें अपनी मस्जिदों में या हमारे अपने मोहल्ले में ऐसे कुछ छोटे छोटे ही बैतुल माल कायम करने चाहिए जिसमें देने वाला लाके बैतुल माल को दे उसके अपने इखलास की हिफाजत रहे। कैसे, देखिए मैं आपको बताता हूँ, मैं अगर आपको दूंगा अगली बार आप मुझे मिलेंगे यकीनन आप एहसानमंद होंगे, आपको देखूंगा तो मेरे दिल में एहसान जतलाने का ख्याल पैदा हो सकता है, ये आप इतनी इज्जत करें एहतराम करें कि मेरे लिए आप इतना बन सकते हैं, मैं लाकर बैतुल माल को दे दूं, बैतुल माल मुस्तहिकीन को दे दे, मुझे इतना मालूम है मैंने अल्लाह की राह में दिया, लेकिन अल्लाह की इन बंदों में से कौन मेरे माल लिया मुझे नहीं पता, वो उनको पता है जो जिम्मेदार बने आए गए, जो
सहाबी ने भरोसा लोग थे आदमी के लिए भी फितने से नजात का रास्ता है कि बंदा बराह रास देकर उन्हें एहसास नहीं पाएगा कि मैंने दिया है एहसास तफाखुर अपने आप को महत्व को समझने का जो जज्बा अल्लाह उससे बचा लेगा आपको मुझको देने वाले के लिए फितना नहीं बन पाएगा और लेने वाले के लिए भी दो नाहिए से ये फितना बनने से बच जाएगा। सबसे पहला तो ये कि लोगों में से किसी बंदे के सामने जाकर उसे शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा किसी को शर्मिंदा जब मांगने वाला भी है वो भी आकर लेगा तो उसे लोगों के सामने शर्मिंदा होना नहीं पड़ेगा। और दूसरी तरफ ये कि जो लोग बिना वजह मांगने पर ही डिपेंड होकर सारी जिंदगी गुजार मोहल्ले बस्ती में कोई ऐसा भी हो कभी आज आपसे मांग लिया कल उनसे मांग लिया परसों इनसे मांग लिया परसों उससे मांग लिया ये जो सारी जिंदगी मांग कर जीने वाले ये मांग कर खाने वालों का सिलसिला खत्म हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि बैतुल माल में ये माल आएगा बैतुल माल के जरिए जाएगा। हाँ इसके बावजूद भी फिर भी अगर कोई जरूरतमंद आता है इस्लाम आपको ये नहीं कहता कि बैतुल माल को दे दिया है तो फिर सदका ना करो नहीं लेकिन बैतुल माल में आप इज्तिमाई तौर पर माल इकट्ठा करके और सारे खैर के काम कर सकते हैं। आज इन बात में आपको बताऊं हमारे और आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ी कमजोरी अल्लाह की बात वो कमजोरी क्या है वो कमजोरी ये है देखो कि हम और आप में से बहुत सारे वो असाबे सरवत बड़े मालदार हो या मुतवस्सिल दर्जे के हमारे और आपके खुशहाल लोग हो इनकी जिंदगियों में बहुत बड़ी कमजोरी क्या है सारी जिंदगी पैसा देते हैं लेकिन सारी जिंदगी ज़कात के माल ही में से देते हैं अपना सक अपनी ज़कात या तो पहले से हिसाब करके रख लेते हैं या देते हुए नियत करते हैं कि ज़कात के माल में से दे रहा हूँ। सारा साल गुजर जाता है ज़कात से बाहर का एक रुपया खर्च करने की नौबत नहीं आती। ठीक है हमने ज़कात दी हमारी ज़कात जैसे अदा होना अदा होगी लेकिन आप बताओ ये कहाँ की अकलमंदी है कि साल गुजर गया ज़कात से ऊपर सदका करने का हमको मौका नहीं मिला यानी हमने फर्ज पढ़ ली सुन्नतें हमारी जिंदगी में कभी आई नहीं ज़कात वाजिब तो अदा हो गई लेकिन नफिल दर्जे के सदकात हमारी जिंदगी में आए ही नहीं ये हमारी और आपकी कमजोरी। मान ले अगर बैतुल माल होगा हम एक तरतीब ऐसी कर ले कि अपनी ज़कात साल के इख्तिताम पर या साल के आगाज पर जिन लोगों को देना है दे दिया बकिया ज़कात बैतुल माल में जमा कर दी कि बैतुल माल वाले जिम्मेदारी से मुस्तहिकीन को दें साल भर हम फिर देंगे कहाँ से अपने माल में से देंगे गांव सरकार ये तो असल में हमारी और आपकी कमाई है। हम तो समझते हैं कई बार हमसे सवाल होता है क्या माल ज़कात का अपने पास रखकर साल भर बांट के दे सकते हैं। देखिए पहली बात तो ये कि अगर ये जायज भी होगा तो सबसे बड़ा ये कि आपका अपना नुकसान होगा अल्लाह की बदौलत सारी जिंदगी सिर्फ ज़कात ही बांटते रहोगे और कोई सवाब नहीं चाहिए अल्लाह ने इतनी दौलत इतना पैसा चलते फिरते 10 रुपया भी दे दो सुभान अल्लाह। देखो गज़वे तबूक का मौका अल्लाह के नबी ने कहा कि बहुत सख्त जंग है सख्त हालात है अल्लाह के नाम में माल ला कर दो। आपको मालूम है ना इसी जंग में हजरत उमर ने अपना आधा सदका किया था इसी जंग में हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अपना पूरा घर ला के लौटा दिया था इसी जंग में हजरत अब्दुल रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला ने कहा अल्लाह के नबी 8,000 दिरहम मेरे पास थे उसमें से मैंने 4,000 दिरहम अपने कारोबार अपने घर बार के लिए रखे बाकी 4,000 दिरहम पूरे ला के आपके कदमों में आपके सामने रख रहा हूँ अल्लाह के नबी आपको दे रहा हूँ कि आप अल्लाह के नाम इसे इस्तेमाल करें। एक अंसारी सहाबी अबू अकील अंसारी नाम है हब्बाब उनका नाम था अबू अकील अंसारी से मशहूर ये सहाबी गए अल्लाह के नबी के पास आए कहने लगे अल्लाह के नबी आपका ऐलान जब सुना तो मेरे पास कुछ नहीं था मैं रात भर एक यहूदी के बाग में उजरत पर काम करता रहा सिंचाई करता रहा बाग को पानी देता रहा और पानी देने के बाद सुबह मुझे 1-2 साल के बराबर मुझे उजरत मिली है 1 साल उजरत मैंने अपने घर की जरूरतों के लिए रखा है 2 साल आकर अल्लाह के नबी आपको मैं दे रहा हूँ। अल्लाह के नबी ने सहाबा से कहा ये साल ले लो और ये जो माल का ढेर है ना वो सारे में फैला दो सुभान अल्लाह। भाई सोचो दिया 1 साल तकरीबन 2.5 से 3 किलो के दरमियान उससे ज्यादा नहीं लेकिन अल्लाह के नबी वो अब्दुल रहमान इब्न औफ के 40,000 दिरहम वाला सदका वो अबू बकर का पूरे घर का साजो सामान वो उमर के आधे घर का साजो सामान उस पर अल्लाह के नबी ने इसी 1 साल को रखने का हुक्म दिया। क्यों? उस देने वाले के दिल की कैफियत है जो नाप तोल के नहीं दे रहा है ऐलान हो तो ये नहीं कह रहा मेरे पास नहीं है वो कह रहा है जब देने का हुक्म है मैं भी दे सकता हूँ मैं भी दे सकता हूँ। आज आप बताओ कि ये सच्चाई नहीं है कि जब हम और आप ये बात करते हैं कि मालदार अल्लाह के नाम माफ कीजिएगा जब हम ये बात करते हैं अल्लाह के नाम में खर्च करो आप अपने आप से पूछो हम में से अक्सरियत के यदि सोचती कि खर्च करो तो हुक्म मालदारों के लिए और हमने मालदारों का भी क्राइटेरिया तय करके रखा है अल्लाह के बंदे हम में से हर आदमी मालदार है अगर दिल बेनियाज रखता हो
حضرت ابو بکر انصاری جیسا دل رکھے نا تو جس کے ہاتھ میں کچھ نہیں پھر بھی وہ مالدار ہوگا, اس لیے کہ وہ حوصلہ ہے کہ میں کما کے لوگوں کو دے سکتا ہوں. پیغام کیا دینا چاہتا ہوں بھائیو, پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنے سماج میں اس بیت المال کے کردار کو ذرا زندہ کریں, ایک اچھا بیت المال قائم کریں. اور بیت المال میں آپ کو یہ دونوں قسم کے ضرورت مند کون ہے جو لوگوں سے مانگتے, اور وہ کون ہے جو لوگوں سے نہیں مانگتے اور ضرورت مند ہے. بہت لمبی ساری دنیا کی فکر آپ نہ کریں, آپ اپنے محلے کی فکر کریں, آپ اپنے علاقے کی فکر کریں. اللہ کا دیا ہوا جتنا ہے اسے جتنا دے سکتے جتنا پھیلا سکتے پھیلانے کی کوشش کریں. آج گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے موجودہ دور میں بیت المال میں آپ کہاں کہاں سے پیسہ کیسے کیسے دے سکتے ہیں کچھ راستے میں آپ کے سامنے دکھانا چاہتا ہوں. دیکھیں سب سے پہلے تو آپ کی اپنی زکات آپ کے اپنے رشتہ داروں میں آپ کو دینی ہے دیجیے, لیکن اگر بیت المال کے ذریعے دیں گے اچھا رہے گا, نہیں آپ براہ راست دینا سکتے دے سکتے لیکن بیت المال کو بھی اپنی زکات دیا کیجیے, پہلی بات. دوسرے نمبر پر یہ کہ زکات کے علاوہ اسلامی شریعت نے خرچ کے بہت سارے راستے رکھے, بہت سارے کفارے اللہ تعالیٰ نے رکھے. غلطیاں کرتا آدمی قسم کھا لیا قسم کا کفارہ, آدمی روزہ نہیں رکھا روزے کا فدیہ ہے فلاں. آپ بول کر دیں گے تو یہ ایک صحیح جگہ پہ اکٹھا ہوگا, اور جو کچھ اکٹھا ہوگا صحیح مستحقوں کو تلاش کر کے دیا جائے گا. آپ ایک بڑی اہم چیز ہے اسے اپنے سماج میں زندہ کریں. پرانے زمانے میں ہوتا یہ تھا لوگ وقف کیا کرتے تھے. وقف کا مطلب کیا ہوتا, کئی طرح سے وقف کیا کرتے. ایک تو للہ وقف کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ بندہ یہ کہہ دیتا بھائی میری یہ جائیداد میں دے دیتا ہوں کہ اس سے جب تک یہ جائیداد باقی رہے غریبوں مسکینوں کی روزی روٹی کا معاملہ چلتا رہے. آپ بیت المال کے نام کر دیں, بیت المال اس کو ڈیولپ کرے گا, اس میں سے آنے والی آمدنی سے مستقل غریبوں کی مدد کرتا رہے. یہ بہت آسان ہے اللہ کے بندوں, ایک مرتبہ وقف کر دینا آسان ہے. آج آپ کو میں بتاؤں ہمارے اور آپ کے سماج میں اگر آپ دیکھیں صرف مسجدوں کے لیے زمین وقف کرنا, وہ بھی مسجد کی تعمیر کے لیے اور کسی حد تک مدرسوں کے لیے زمین وقف کرنا, یہ دو ہی جگہ باقی رہے. نہیں کے علاوہ بھی وقف کر سکتے ہیں آپ. بیت المال کے لیے وقف کیجیے کہ یہاں سے آمدنی آئے اور سماج میں کوئی محتاج نہ رہے, یا محتاج ہے تو وہ کسی کے سامنے جانے کے لیے مجبور نہ رہے. آپ یہاں سے اوقاف کو زندہ کریں. اور ایک تو یہ ہو گئی, ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ یہ وصیت کر دیں, یہ کہہ کر دے دیں جب تک میں زندہ ہوں تب تک اس مال سے اس زمین سے ہونے والی آمدنی میری دکان ہے میرا کوئی مکان ہے میری زندگی بھر یہاں سے آنے والی آمدنی بیت المال استعمال کرے. میرے انتقال کے ساتھ یہ جائیداد میرے بچوں کی ہو جائے گی, وہ پھر چاہے تو باقی رکھے چاہے تو واپس لے لے. شریعت اسلامیہ میں عمرہ رقبہ یہ الفاظ انہیں سب چیزوں کے لیے آئے ہیں. یہ سارے راستے ہیں جہاں سے ہم اور آپ بیت المال کو مضبوط کر سکتے ہیں. ہمارے اور آپ کے پاس ماہانہ یا ہفتہ واری یا سالانہ ایک مبلغ بیت المال کے لیے اللہ کی راہ میں عام عطیہ عام صدقے کے طور پہ دینے کا ماحول آپ اور میں بنا سکتے ہیں, اس سے کیا ہوگا بھائیوں میں بتانا یہ چاہتا ہوں. یہ جو مال فتنہ بنا ہوا ہے اس مال کے فتنے کو مالدار اور غریب دونوں کے لیے ہلکا اگر ہم کرنا چاہتے ہیں نا, اس بیت المال کے کردار کو زندہ کریں. جب بیت المال زندہ رہے گا مالدار اپنا مال اس راستے میں لگا کر اور غریب یہاں سے اپنی ضرورتیں پوری کر کے ہر دونوں مال کے فتنے کو ہلکا کر سکتے, مال کے فتنے میں مبتلا ہو کر اپنی جائیداد اور اپنی زندگی اور اپنی آخرت برباد کرنے سے باز آ سکتے. حاضرین گرامی آج کی اس خطاب میں مجھے جو بنیادی طور پہ پیغام دینا تھا وہ پیغام یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے آزمائشیں بہت رکھی. ہماری زندگی کا ہر مسئلہ مجھ کو اور آپ کو یا تو میری اور آپ کی جنت سے قریب کر رہا ہے یا اللہ نہ کرے جہنم سے نزدیک لے جا رہا ہے, جہنم کے نزدیک لے جا رہا ہے. اب ان صورت حال میں اپنے آپ کو ہم کامیاب کرنا چاہتے ہیں تو ہر مسئلے کو سنبھالنے کا طریقہ آنا چاہیے. اور مال کے معاملات میں مالدار ہو کے غریب ہو, وہ بہت زیادہ صاحب استطاعت ہو کہ فقیر و مسکین قسم کا آدمی ہو, ہر دو قسم کے لوگوں کو اپنی اپنی ذمہ داری اپنا اپنا کردار سمجھ کر اس کے فتنے سے باہر نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے. میں اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو بیت المال کی اس اہمیت کو اور بالعموم مال کے سلسلے میں جو اسلامی شریعت کی تعلیمات ہیں ان کو سمجھنے اور ان کے مطابق اپنی زندگی میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو زندگی کے ہر آزمائش میں کامیاب اور کامران
बरकत फरमाए, अल्लाह ताला माल के फितने से हम सबको बचा ले, जिंदगी के हर फितने से अल्लाह ताला हम सबको बचा ले, अल्लाह ताला जो बीमार है उनको शिफा अता फरमाए, जो इंतकाल कर गए अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, जो परेशान हाल है अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, और जो लोग किसी भी किस्म के मसले में उलझे हुए फंसे हुए अल्लाह ताला अपने फजल करम से उन्हें बाहर निकाल लाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे और आपके दिलो ईमान की हिफाजत फरमाए, जानो माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमाए, हमारी और हमारी अगली नस्लों के दिलो ईमान की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। अल्लाह ताला कहने और सुनने से ज्यादा हम सबको सही मानों में सच्चे दिल से अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।